देखिए सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन दे रखा x इक्वल टू अंडरूट के अंदर 30 प्लस प्लस में लिखे अंडरूट, ये इनफाइनाइट तक है, आपको इसकी वैल्यू पूछी गई है। अगर 30 होता है इसको आप इस तरीके से तोड़िए, 5 और 6 दोनों का डिफरेंस 1 होना चाहिए। जो इसमें प्लस आता है तो बड़ा वाला आंसर हो जाएगा, अगर प्लस आता है तो, और अगर माइनस आता हो तो इस टर्म में तो ये छोटा वाला आंसर। राइट आंसर इस ऑप्शन का होगा ये 6, ऑप्शन बी इज करेक्ट आंसर।